हम आवारे कुत्ते हैं, ना कोई अपना ना कोई घर, यूं ही घूमते रहते हैं बस। जहाँ मिल जाए दो रोटी वहीं बस जाते हैं हम। हाँ, हम में से कुछ कुत्ते ऐसे हैं जो काट लेते हैं बच्चों को, मगर हर कुत्ते ऐसे नहीं होते। कुछ कुत्ते दिल के बहुत साफ होते हैं, फिर भी इंसान समझते नहीं हमें और पकड़ पकड़ के जंगल में छोड़ देते हैं या तो पिंजरे में डाल देते हैं। इतने भी बुरे नहीं हैं हम। कहानी है मुश्किल, दो लफ्जों में ये बयां ना हो पा।